अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू एवरीवन, वेलकम टू अनदर व्लॉग। उम्मीद है कि आप ठीक ठाक और खैर खैरियत से होंगे। आज मैं बहुत जल्दी में हूँ, मुझे बाहर निकलना है, मुझे मार्कम जाना है, वहाँ पे कुछ काम है और मैं आपको दिखाऊंगा वहाँ मार्कम में क्या सीन होता है। तो अभी मुझे फ़ौरन निकलना है, चाय लेनी है, निकलना है। ऑलरेडी सो लेट, तो इसलिए मैं जल्दी से तैयार होकर बस निकल रहा हूँ, ठीक है। फिर आपसे रास्ते में बातें करते रहेंगे। Nice. Throw them farther than they Yes. can slingshot them. No one's getting their hands on it this way. They need the aerosol cannon. Nice. Oh, close. All yours. Close. Almost. There you go. Nice. Oh, that's nice. That's cool. और भी उम्मीद है कि आपको थोड़ी क्लिप्स पसंद आई होंगी हमारे कॉर्पोरेट इवेंट की। थोड़ा सा असल में कॉर्पोरेट प्रोफेशनल इवेंट था और थोड़ी बहुत शुगल तफरी। असल में आजकल तो वैसे ही सारा वर्चुअल ज़माना है, क्या कहते हैं, क्लाइंट सर्विसिंग, सर्विस इंडस्ट्री, एवरीथिंग इज़ अ रिमोट। बट कभी कभार ये होता है कि आप आते हैं साइट पे, सब मिलते हैं और सब एक दूसरे से बातचीत करते हैं, तो मज़ा आता है इसमें। और समर के दिन, आज के दिन तो बहुत मज़ा आया मार्कम में। तो बस अब ये स्लश लेके हम जा रहे हैं घर वापस। मिसिसागा घंटे की ड्राइव है भाई, ये कम्यूट वाला एस्पेक्ट जो है ना, ये मिस नहीं करता मैं। चलें फिर आपसे मिलते हैं मिसिसागा में इंशाल्लाह। अच्छा, भी उम्मीद है आप लोग का दिन अच्छा गुजर रहा होगा। भाई हमारी तो हालत टाइट हो गई, मार्कम से आते आते 1 घंटा लग गया। फिर उसके बाद मेरी इतनी हालत टाइट हो गई कि मैं सो गया। मैंने कहा भाई अब सोना पड़ेगा, बड़ी हालत टाइट हो गई है। तो अब बस अब क्या कहते हैं, निकल रहे हैं, कुछ काम शाम करेंगे और फिर हम लोग जो है खाना पीना लेने आएंगे, टेक आउट। Stay tuned for that. एडोनिस आ गए हैं हम फिर से कनाडा डे से पहले। में जो ये फ्लिप किया है पे नज़र आई, ये क्लियोपैट्रा वाला जो वर्जिन ऑलिव ऑयल है ना, ये 588 का, 999 का ले रहे थे हम पहले, 11 का ले रहे थे। अब 588 का फ्लिप ने कहा भी यहाँ एडोनिस से आओ। और ये रहा ठंडन की प्राइस भी अच्छी है, 199 समझ रहे ना, डील हंटिंग। एडम चीज़ लेने देखो भाई, स्पेशल पे स्पेशल ले ये वाला साइज़, ये पता नहीं मुझे क्या पता। अंडे कब से इतने महंगे हो गए, पूरा क्रेट $4 का मिल जाता था। चलो ले रहे थे 999 का। फ्लायर स्पेशल मिल गया, इनकेस कनाडा डे पे हम फंस जाएं घर पे। तो फिर ये देखो पास्ता $2 for $1 तो कहाँ है भी, तू तरह भी होता है। चलो कितनी हो गई टिल्डा के, ये वाले राइस 999 1299 के मिलते थे, अब ये 2299 के पड़ रहे। खैर ले लिया। अच्छा, अभी हम बोनलेस चिकन लेना है पास्ता के लिए, तो ये अच्छा है, 848 का हलाल, अच्छी डील है। बेसिकली आप ढूंढे भी सबसे कम क्या है, हमें तो सिर्फ एक टाइम के लिए चाहिए। सो ये 848 वाला ही जो है सही है, ये ले लेते हैं। इसको थोड़ा सा काटना पड़ेगा। सबसे बड़ा धोखा ये होगा कि हमारे क्रोसॉन जो है ना, वो हो गए गायब, डन। तो अब हमें मिनी क्रोसॉन लेने पड़ेंगे वाले। चलो खैर गुजारा कर लेंगे। इसका चक्कर हो गया कंप्लीट। और देखते भी आज कितना डैमेज है, 6975। और हमने कितने से आइटम लिए हैं, 10-12 आइटम लिए हैं बस भाई, यही है।
लोग आए हुए हैं डर्टी बर्ड चिकन एंड वॉफल, माय फेवरेट प्लेस। असल में आज थर्सडे को इसलिए है क्योंकि आज हमारा फ्राइडे है, तो इसलिए मैंने जो है ये ओजी लिया है और मैंने इनका 2 पीसेस जो है वो लिया है मैंने। सो नाइस। अभी क्योंकि हमने ऑर्डर प्लेस किया था वतन कबाब पे, तो अब हम आ गए हैं वतन कबाब। अब देखते हैं इन्होंने ऑर्डर रेडी रखा हुआ है हमारा या नहीं। आ गए हैं वतन कबाब। वतन कबाब का ऑर्डर हमारा रेडी था, तो बस अब हम लोग निकल रहे हैं घर की तरफ। लेट्स गो। अच्छा भी बात ये है कि बेसिकली जब आप खाना ले लेते हैं ना सारा अपना, तो आपको जो है घर जल्दी से जल्दी भागना चाहिए। इसका रीज़न ये है कि अगर आप घर जल्दी नहीं भागेंगे ना, तो फिर फरमाइशी प्रोग्राम शुरू हो जाते हैं। अब हुआ ये कि भाई घर अभी जा ही रहे थे कि एकदम से लास्ट मिनट फरमाइश आई कि भाई बर्गर फैक्ट्री से शेक चाहिए, ओरियो शेक। तो जल्दी घर जाया करें, शॉर्टकट। मैंने पता नहीं कौन सा लंबा रूट ले लिया, तो वो जितना टाइम समझ रहे ना, खाना लेती फ़ौरन डैश। चलो अभी देखते हैं क्या चल रहा है यहाँ पे। चले भी हमारा ओरियो शेक आ गया है। सीन इज़ ऑन। दूसरी ऑल हमारी आ चुकी है और ये देखिए क्लियोपैट्रा का जो है हमने 3 ऑलिव ऑयल ले लिए हैं एक्स्ट्रा वर्जिन। बस अब पूरे साल इसी पे चलना है हमने। देखें भाई ओजी बर्गर जो है तैयार है चिकन के साथ। ये आप देखें सॉस ड्रिप कर रही है इसमें से। ये जो है ना साइन है कि बस भाई सीन ऑन है, इसको गर्म करना है हमने। और ये देखें भी वतन कबाब की भी चिकन इतनी सारी है माशाल्लाह। यम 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 यम। ये देखिए भाई, तो अब खा के आपको बताते हैं कि क्या है कैसा है। अभी पहले टेस्ट करते हैं चिकन की, ठीक है। तो लेट्स ट्राई आउट देयर चिकन, ठीक है। लेट्स पुट इट इन द रेड सॉस। Their fried chicken has a smoky flavor that you just can't resist. सभी बर्गर को भी पीछे नहीं छोड़े, बेचारे बर्गर का क्या कसूर है। And let's try this out. Like वाकई में hands down, this burger is so good. Better than the Popeyes। वो जो चिकन सैंडविच है ना, उसको छोड़ दें, आप ओजी बर्गर पे आ जाएं। अमेजिंग। अच्छा अभी तो हम अफ़गानी फूड को क्यों पीछे छोड़ें, अफ़गानी फूड भी ट्राई करते हैं। ये देखें, ये प्लेट है, ये रेड चिकन इसमें से निकालते हैं, ठीक है। एंड जस्ट डू अ टेस्ट ऑफ द चिकन। We asked them, remember, to make it spicy. They made it spicy. बहुत अच्छा मसाला है तंदूरी का। So overall great food. So he's gonna enjoy the food, watch some TV, and see you later. अच्छा भाई चाय बनना शुरू हो गई है, खाना डन है, अब चाय पीते हैं। चलो भाई चाय बन रही है। चलो भी इस ब्लॉग को इधर ही एंड करते हैं। उम्मीद है अगर आपको पसंद आया होगा, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल डेलीज बाय अली को। भूलिएगा नहीं तो सब्सक्राइब करना, ठीक है। अब अलेक्सा से बात करते हैं। अलेक्सा टर्न ऑफ लाइट यार। Did you mean living room? यस। Okay. पूछ रही है, कंफर्म कर रही है कि भाई आप सही कह रहे हैं, यकीन नहीं है मेरी बात पे। अल्लाह हाफिज़।